महाराष्ट्र मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का अध्यक्ष हूँ पिछले एक महीने से हम हड़पसर विधानसभा में एक कार्यक्रम कर रहे हैं एक योजना के अंतर्गत फ्री सर्विस है जिस नंबर पे फोन करके हड़पसर विधानसभा के जो मतदार है वो हमको कॉल करते हैं उनका आधार कार्ड पैन कार्ड राशन कार्ड की कुछ समस्या है उनका हॉस्पिटल के कुछ इश्यूज है उनका शहरी गरीब योजना है सरकारी स्कीमों के इश्यूज के लिए वो हमको अप्रोच करते हैं और हम उनकी फ्री ऑफ कॉस्ट मदद करते हैं इस योजना के संदर्भ में 4 जून को हमारे पास ससुन हॉस्पिटल की एक कंप्लेन आई एक महिला आई सैयद नगर एरिया से जिन्होंने हमको बताया कि उनके बच्चे की सर्जरी हुई है न्यूरो सर्जरी आठ दिन हो गया सर्जरी होकर के सरकारी योजना में होने के बावजूद हमसे मेडिसन्स बाहर से मंगवाए जा रहे हैं हमने वो मेडिसन्स ला के दिए है उसके बावजूद हमसे चौबीस हजार पाँच सौ रुपए की डॉक्टर डॉक्टर ये हमसे डिमांड कर रहे हैं कि आप चौबीस हजार पाँच सौ रुपए एक जसपाल मेडिकल है ससून हॉस्पिटल के करीब में उसको जाकर के दीजिए मेरा नाम बोल करके और अगर आप ये सब नहीं करते हैं पैसे नहीं देते हैं तो हम आपके बच्चे के खिलाफ आपके बच्चे की माँ के खिलाफ और जो हम लोग उनको साथ दे रहे थे इनके खिलाफ हम एमएलसी करके पुलिस कंप्लेन कर देंगे ये सब संदर्भ ये सब इंसिडेंट्स हमने वीडियो में रिकॉर्ड किया है और ये वीडियो रिकॉर्डिंग स्टिंग ऑपरेशन की रिकॉर्डिंग हमने अभी आपको पेश भी किया है और आपको दी भी है ये जैसे ही ये संदर्भ हुआ 4 जून को रात में साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक हमने पुलिस अधिकारियों को कंप्लेन की हमने ससुन के एडमिनिस्ट्रेशन को कंप्लेन की सात दिन इंतजार किया वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया कल हमने माननीय पुलिस कमिश्नर पुणे पुलिस कमिश्नर और ससुन के डीन को लिखित कंप्लेन दी है और वो लिखित कंप्लेन हमने जोड़ी है प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपके साथ हम ये डिमांड करते हैं महाराष्ट्र मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की तरफ से कि आप पुलिस कमिश्नर हो गवर्नमेंट हो ससुन का एडमिनिस्ट्रेशन हो ये इसके ऊपर स्पेशल एसआईटी लगाए और जो भी गुनेगार डॉक्टर एडमिनिस्ट्रेशन के लोग है ससुन का स्टाफ है इनके ऊपर कड़क कार्रवाई हो पिछले हफ्ते में हमने पिछले महीने में कुछ दिनों में हमने देखा है चाहे वो ललित केस हो ड्रग के प्रकरण में ससुन में चाहे वो हिट एंड रन केस हो अग्रवाल का उसके बावजूद एक दिन सस्पेंड होने के बावजूद अगर ये गरीबों की लूटपाट हो रही है तो ये पुणे और महाराष्ट्र के लिए एक की बात है नाम खराब करने वाली बात है हम अपील करते हैं स्पेशल एसआईटी लगे और इसके ऊपर सख्त सख्त कार्रवाई हो अगर इसके ऊपर कार्रवाई नहीं होती है तो हम सात दिन के अंदर आंदोलन लेने की भूमिका लेंगे प्रशासन की तरफ से हमको तो कोई अभी तक अप्रोच नहीं है तो सप्लाई तुला तेच सांगतो काल दोन ऑपरेशन होते पैसे नाही म्हणून त्यांना किट दिली नाही त्यातला एक पेशंट आई तिथला मेला तिथं जा ऑपरेशन काल झालं असं तो वाचला असता समजते का एक तर मारला त्यांनी पैसे तुझं जाऊ देच कोण येते डिलर बात करू का मला काय प्रॉब्लेम नाही पण तू मागणारच आहे तुला कुठे येते तिथं हे मेडिकल आहे तेच पाल म्हणून बाहेर तो भेटला पेशंता तो <Bürger> um. है न टेन्शन टेन्शन दिया मेडिकल का सामू कुल प्रिंसिपल मगोटो बेस्ट पाल मेडिकल ना जिस पा जिस

चोवीस हजार त्याला डिनरला द्यायचं डायरेक्ट पहिले तुझी तयार असे लगेच तुझ्या पर्यंत तयार ठेवले लगेच मी सांगतो त्याला बरोबर आधा कॉल करायला तुम्हाला बघून जे काय विकायचं विचारला होता घरच चालू काय काय नाही तरी पण तिकडं कॉल करा तिकडं ऑप्शन नाही आहे असं पण आहे त्यांना मंगळवारपर्यंत टाईम देऊन टाकून रेशन कार्ड कार्डचा ते पण नाही झाला ते पण दोन दहा दहादा कॉल करायला प्लॅटफॉर्मवरती दोन ऑपरेशन ठेवायचे होते एक तुम्ही ऑप्शन नाही जा दुसरा पैसे घेऊन ऑप्शन नाही आहे दुसरा मालकाला सांग बोल रहे केस बिस करणार आहे म्हणून आता उद्याच्या मी तरी नऊ पर्यंत वाट बघत नाही तर डायरेक्ट मी ऑन पेपर पुलीस कॉल देणार आहे आणि डायरेक्ट केस करणार डायरेक्ट एम एल ची खाली करणार मालकाचं पण नाव टाकणार पण नाव टाकणार नाही म्हणून टाईम त्यामुळे पैसे पाहिजे ना पैसे म्हणजे आमच्याकडे पैसे पाहिजे ना देण्यासाठी माहीत नाही मग आपण यायच नव्हतो तुम्ही तो आधी डिसिजन घ्यायला पाहिजे होतो मंगळवारी रात्री जर बोलले मंगळवारी रात्रीपर्यंत आम्ही कसे केलं एमजी पी जे मंगळवारपर्यंत हे आणतो बोलले रेशन कार्ड आमच्या शब्दावरच थांबला दिलं मंगळवारपर्यंत काय करायचं नऊ पर्यंत मंजारे नंतर